गया का एक ऐसा गांव जहां गांव के 40% आबादी खांसी और बुखार से पीड़ित है। कोरोना को लेकर यहां खांसी और बुखार से लोग काफ़ी पीड़ित हैं, भयभीत हैं। मुखिया के द्वारा अस्पताल सुपरिटेंडेंट को कोविड जांच के लिए कई बार बोला जा चुका है। जानकारी के अनुसार 25 किलोमीटर की दूरी उन्हें तय करके ग्रामीणों को कोविड जांच कराने के लिए जाना पड़ता है, जिसमें वो असक्षम है। गया जिले के डुमरिया प्रखंड का छक्करबंदा पंचायत के बढ़ा गांव, जो पहाड़ की तलहटी पर बसा है, यहां से डुमरिया प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र की दूरी 25 किलोमीटर है। यहां के लोग खांसी और बुखार से ग्रसित हैं। हालात ऐसी है कि यहां के 500 घरों में से 200 घरों में लोग खांसी और बुखार से ग्रसित हैं। कोरोना का ऐसा भय है कि खांसी और बुखार की दवा के लिए गांव के ही ग्रामीण चिकित्सकों से साधारण दवा खाकर रहने को मजबूर है ग्रामीण। इस गांव में एक उप स्वास्थ्य केंद्र भी है, लेकिन यहां कोई स्वास्थ्य कर्मी मौजूद नहीं होता है। कोरोना का जांच कराने में लोगों के सामने ये मजबूरी है कि वाहन की कोई सुविधा नहीं है और स्वास्थ्य केंद्र की दूरी से 25 किलोमीटर है गाँव। ऐसे में ग्रामीणों ने पंचायत के मुखिया को इसकी जानकारी दी। उसके बाद मुखिया संजय प्रसाद ने बताया कि ग्रामीणों के कोविड जांच के लिए अस्पताल के प्रभारी को कई बार इसकी जानकारी दी गई है, लेकिन कोई सुनने वाला नहीं है। मजबूरीवश स्थानीय ग्रामीण चिकित्सकों से इलाज करा रहे हैं ग्रामीण। कोरोना को लेकर सतर्कता की बात करें तो बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कोरोना संक्रमण से बचाव रोकथाम के लिए जिला से लेकर पंचायत और गांव स्तर तक जागरूकता के लिए माइकिंग का निर्देश दिया है, लेकिन इस गांव की ऐसी व्यथा है। इस गांव में कोई स्वास्थ्यकर्मी कोविड जांच करने को तैयार नहीं है और लोगों के सामने 25 किलोमीटर की दूरी का पहाड़ खड़ा हो गया है। ये बरहा है सर, छक्करबंदा पंचायत है। हर घर में बहुत बुखार सर्दी सब है, कोई घर ऐसा नहीं है कि ना है। हम हुक लगल है, दवाई खाए हैं, ये उतरे वाला दवाई वही और तो कोई डॉक्टर उक्टर नहीं आ रहे हैं यहाँ। कहाँ इलाज करवा रहे हैं? अभी तो इलाज कहीं नहीं करा रहा है, अच्छी है सुई दवा ये धीरे वाले लोग के लिए। डर तो है, ये हर आदमी को बुखार है, सब आदमी वही कह रहा है, तो डर तो है कि सर कोरोना नहीं आ जाए, ये हो जाए वो जाए। इसके लिए पहले इसको सुविधा तो कुछ दिलाना चाहिए सरकार के ना। यहाँ कहाँ स्वास्थ्य केंद्र है? डुमरिया तो है, वहाँ जाके आने जाने में सर्दी बुखार के चलते वही तो परेशानी है। क्या परेशानियाँ हो रही है जाने आने में कि एक आदमी से ज़्यादा जाना भी नहीं है, भीड़ नहीं लगाना है, दूरी पर चलना है, के चलते नहीं लोग जा पाता है। यहाँ से दूर यहाँ से है कम से कम 24 किलोमीटर 25 किलोमीटर डुमरिया। सब लोगों में डर है कि घर घर ही होल है, बुखार सर्दी बुखार ही वो कुछ के छूट रहा है, कोई ठीक हो रहा है, कोई नहीं हो रहा है। बरहा क्या परेशानी है यहाँ सबको? यहाँ हरी बीमारी सर्दी खोखी हर घर में है। क्या डर है? डर है, यही सुन रहे हैं कि कोरोना है, इधर देख के बोलो इधर। हाँ। उसी से डर है। और का क्या कोरोना के डर है ज़्यादा। और का गांव में डॉक्टर है? नहीं, डॉक्टर सब है, तब झोल टांगवा है, ये लोकल दवा चल रहा है। कहीं से लाते हो ना दवा कहाँ से? छक्करबंदा से लाते हैं। तो छक्करबंदा में हॉस्पिटल है ना, हाँ? वो लोकल है इसी। तो आप लोग डुमरिया जाके जांच काहे नहीं कराते हैं? बहुत दूर नहीं है यहाँ से सर। यहाँ स्वास्थ्य केंद्र है कि नहीं है? हाँ? यहाँ स्वास्थ्य केंद्र है ना, तो डुमरिया कितना दूर पड़ जाता है? यहाँ से 24-25 किलोमीटर। तो काहे नहीं चल जाते हैं? तो सर एक हम चले जाएंगे और पूरा घर भर के जब परेशान है से कैसे लेके जाएंगे? इसी के चलते मानो सब परेशान है। अभी तक कोई भी यहाँ चेक नहीं कर आया है। बुखार पहले लगले यहाँ का दर्द है, बने देखे मुँह सूखी हो रहा है, हाँ को भी हो सकता है दर्द देख रहे। कितना दिन से लगल हवा? ये 2-4 ऐसे होल हवा। सर्दी मन लहरिया ने कुछ बने रह गई तो पानी उनी पी गई, सर्दी हो गया। और सर्दी होला के बाद में खोखी होल है, अब खोखी से ऐसे सब होल है सब। तो डॉक्टर ही ना गिला ना, डॉक्टर फसन हम नहीं गए हो। का है डॉक्टर भी हम गेबे नहीं कैले। अब डॉक्टर फौजी का करिए, मारे के पालन होते का मर जाएंगे सारे के बोलो को अच्छा है।
ये ना पैसा कौड़ी ना हले तक से के चलते डॉक्टर भी ना गेली ना एने गाँव ने कहा कोई डॉक्टर देखे आए गाँव ने उतर से तो देखेबे करती है लोग बहुत ज़्यादा परेशानी तो है कि सर्दी खोखी बुखार। कहाँ इलाज करवा रहे हैं? अभी तो इलाज ऐसे मैंने दवाई खाई थी, कभी कभी इलाज कराई थी यहीं यहीं करावना तो अभी हमने कहीं यहाँ कोई ना है थी टेंशन। जांच करवाइनू है कि ना? है जांच करवाइनू है ना हमने कल जांच कराइए, हमने कि यहाँ करावना है डर है करावना के चलते। मगर यह सोचा ना कि अभी मैं ठंडा और गर्मी अब हमने पानी पी लेते सर्दी खोखी बुखार हमने को होता है इलाज कराने के लिए करावना कब डर है। यहाँ पर चकरबंधा पंचायत के अंतर्गत सुदूरवर्ती इलाका है। यहाँ पर मलेरिया टाइफाइड बुखार जो है बहुत ज़्यादा पीड़ित है। हर घर में दो चार बीमार हैं। और यहाँ PSC डुमरिया जो हॉस्पिटल है उनको प्रभारी के हमने कई बार निवेदन किया, फ़ोन किया, अब जाकर पर्सनली मिले भी कि वहाँ जांच शिविर लगाया जाए सर, लेकिन वो उनके पास डॉक्टर उपलब्ध नहीं है। और यहाँ का लोग डुमरिया जाना संभव नहीं है, क्या कि 25-30 किलोमीटर जाना पड़ेगा। तो गरीब आदमी है, 100-200 रुपया किराया लग जाता है। और कोरोना गाइडलाइन का तो पालन हो ही रहा है, लेकिन ये जांच नहीं हो रहा है। जांच होने पर यहाँ कम से कम 10-20 को पॉजिटिव केस निकलेगा। इलाज लोकल स्तर पर कर रहे हैं अपना गांव के ग्रामीण चिकित्सक के पास। और दवाई क्या? दवा जो मिलता है जेनरिक दवा है, मार्केट में उपलब्ध होता है, इसी का यूज कर रहे हैं। हाँ, डर बहुत ज़्यादा है यहाँ पे कोरोना के चलते। क्या लगता है कि अगर जांच हो तो यहाँ पे भी कोरोना का विस्फोट हो सकता है? हाँ, जांच होने पर तो संभावना व्यक्त किया जा रहा है।